दोस्तों पवनवा मटके के लेकर आते रहते हैं तो पूजवा ने गंदे पानी फेंक देती है तो अमनवा और अंजलिया रोमांस करते रहते हैं तो पवनवा अमनवा को ठोक देते हैं तो अमनवा पाख में गिर जाते हैं तो पिकअप वाले घोर पे माहे गाड़ी चढ़ा देते हैं तो हड्डी को टोटे फिरते लेकर जाने लगते हैं तो अमनवा चिल्ला चिल्ला कर रोने लगते हैं। तभी मोटुआ टमाटर लेकर जाते रहते हैं तो बोरे आकर लगता है तो कीचड़ में सारे टमाटर लेकर गिर जाते हैं तो फिर से मोटुआ बोरे को फेंकते हैं तो एक महिला को लगते हैं तभी गोलपिए मारते हैं चाटे तो बोरे के पास गिरती है तो महिला बोरे को नचाकर फेंकती है तो छमिया जाती रहती। तभी मूनवा को मुंह में लड्डू फूटने लगते हैं तो मूनवा पीछे पीछे जाने लगते हैं तो देखते हैं बोरे को आते हुए तो अमानवा मारते हैं धक्के तो छमिया पाख में गिर जाती है तो बोरे आकर लगते हैं अमनवा को तो अमनवा भी पानी में गिर जाते हैं तो छमिया पिटपाट देती है। दोस्तों लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर कर दो यार।